सारी कोटेशन की चीज़ें कॉमन कोई भी नहीं है। ऑरेंज के पेयर हैं, ये ब्लैक ब्रेसलेट में ऑरेंज स्प्लिट है, वाइट में CFW है, रूबी का मैन है, ओरिजिनल वाइट का पेयर है। और ये वाली बांग्लादेश के पेयर है। ये कितने का है? इसमें भाई एक बांग्लादेश का पेयर है प्लेन में, उस पर निशान लगे हैं। जी ये 1500 का पेयर है और ये क्रिस्टेड में ये मेल है, ये 1200 रुपये का। 2 पट्टे हैं इसमें, मेल फीमेल कंफर्म नहीं है, ये 1200 का। शुक्रिया। इसके भी देख रेट लें। पूछ लें ऑरेंज के। ये कितने का है? जोड़े कितने का है? ऑरेंज का रेट है 4000 है। जी रेड फेस रूबी का नर है 1500 रुपये, CFW 1500 रुपये का जोड़ा है। शुक्रिया। यार ये तो 800 चालू गेट की मार्केट में 1000 रुपये 30 बिक जाएगा मेरा। कितने का है? आप भी जानते हो ऑनलाइन बेचूंगा तब भी 400 रुपये का, मेहनत 400 रुपये। 2500 रुपये दे देते। अगर आप इसका साथ ही लगाओ तो 12 के हिसाब से 2400 रुपये तो वैसे ही लगे नहीं, मतलब ये है कि तुम बेचोगे तो खरीदोगे, जब वो बेचेगा तो दे देगा तुम्हारे को। अस्सलाम वालेकुम अंकल, कितने का ये? 600 रुपये। 600 रुपये जोड़े। और ये किसके हैं? लड़के आपके? 1200 रुपये जोड़े। अच्छा अच्छा, कितने का? 3500 मैंने बताया। 3500। ये वाले जी ये 3500 रुपये। 3500।